एवरीवन, कैसे हो आप सभी। आई होप आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। टुडेज टॉपिक, आपका इंट्यूशन आपको क्या गाइड करना चाहता है। क्या आप सुनना चाहोगे कि आपके दिल की आवाज़ आपको क्या कहना चाहती है, आपको किस तरफ ले जाना चाहती है। लेट्स बिगिन दिस रीडिंग। अभी तक जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई चैनल। जो लोग नए हैं यूट्यूब पे, इस चैनल पे सब्सक्राइब करिए। आप सभी लोगों का धन्यवाद। चलिए शुरू करते हैं कि आपकी दिल की आवाज़ आपसे क्या कहना चाहती है, आपको क्या करने की ज़रूरत है। ठीक है, चूज़ अ पाइल फ्रॉम हेयर, चूज़ वन कार्ड अकॉर्डिंग टू योर चॉइस। ठीक है, अपने अकॉर्डिंग एक कार्ड चूज़ कर लीजिए इनमें से आप। चलिए देखते हैं कि आपका इंट्यूशन आपसे क्या कहना चाहता है। पाइल नंबर 1, वाओ, 9 ऑफ कप्स इन रिवर्स, Knight of Pentacles, upright position, reverse, 4 of Pentacles here। ब्यूटीफुल एनर्जी है आप लोगों के लिए तीनों कार्ड्स की। जिनने फर्स्ट कार्ड चूज़ किया है उनकी कोई विश कम ट्रू होने वाली है, कोई विश, आपकी इच्छा पूरी होने वाली है। आपके दिल की आवाज़ आपको कह रही है, अगर आपने अभी तक कोई विश, इच्छा नहीं मांगी है तो अभी टाइम है, आप मांग लीजिए। ठीक है, आपके पास मौका है, आप मांग लीजिए भगवान से जो भी इच्छा मांगना चाहते हैं, कोई भी विश मांगना चाहते हैं। ठीक है, आप मांग सकते हैं, डेफिनेटली आपकी इच्छा पूरी होने जा रही है। ठीक है, जिन्होंने कार्ड नंबर 2 चूज़ किया है, नाइट ऑफ पेंटिकल्स, आपकी दिल की आवाज़ आपको ये कह रही है कि कोई पर्सन आपकी लाइफ में एंटर करने जा रहा है। उस चीज़ पे फोकस करिए, उस पे फोकस करिए। ठीक है, लाइक वो आपकी गट फीलिंग आपसे, लाइक आपको ऐसा महसूस होता होगा अपने, आपका दिल ऐसा लाइक उथल पुथल जैसे चल रही होती है ना, उसके अकॉर्डिंग लाइक आपको फील होता होगा। लाइक आपको सोलमेट आपकी लाइफ में एंटर हो सकता है। ठीक है, इन फ्यूचर में लाइक पहले ही आपका दिल आपको, आपकी गट फीलिंग आपको ये फील करवाना चाहती है। ठीक है, समवन इज़ कमिंग इन योर लाइफ, योर नियर फ्यूचर। ओके, थर्ड कार्ड की अगर मैं बात करूँ, आपके दिल की आवाज़ आपको क्या बताना चाहती है। फाइनेंशियली आप स्टेबल होने जा रहे हो। ठीक है, फाइनेंशियल पैसों की आपकी लाइफ में काफ़ी अगर कमी थी, वो कमी अब पूरी होने जा रही है इन फ्यूचर में। ठीक है, आपके पास काफ़ी सारा पैसा आने वाला है। ठीक है, बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी है, स्टेबिलिटी आने वाली है आपकी लाइफ में। ठीक है, ब्यूटीफुल कार्ड्स, ब्यूटीफुल एनर्जी। अब देखते हैं पाइल नंबर 1 के लिए क्या गाइडेंस है। ठीक है, ऑरेकल कार्ड्स की गॉडेस गाइडेंस। नेमेटोना का कार्ड आया है, सेक्रेट स्पेस, क्रिएट एन ऑल्टर और विजिट अ पावर प्लेस टू कनेक्ट विद द डिवाइन। आपको क्या करने की ज़रूरत है यहाँ पे। ठीक है, फुल रेजोनेट कर रहा है ये वाला कार्ड। ठीक है, गाइडेंस आपको ये है कि आपको कहीं स्पिरिचुअल प्लेस पे जाने की ज़रूरत है, गॉड के साथ, डिवाइन के साथ कनेक्ट करने की ज़रूरत है अपने आप को। ठीक है, आप देख रहे हैं इस पिक्चर में जो लेडी है, इसके ऑल अराउंड कैंडल्स हैं। लाइक आपको स्पिरिचुअल प्लेस में जाने की ज़रूरत है, गॉड के साथ कनेक्शन बनाने की ज़रूरत है। ठीक है, मंदिर, टेंपल वगैरह में आप जा सकते हो, गुरुद्वारा में आप जा सकते हो। ठीक है, कोई भी स्पिरिचुअल प्लेस एज यू लाइक, गॉड के साथ कनेक्ट करिए। ठीक है,
विश मांगिए, अपनी दिल से दुआ करिए, ठीक है। डेफिनेटली आपकी विश पूरी हो गई, ठीक है। क्रिएट करिए समथिंग न्यू, पॉजिटिव सोचिए तो पॉजिटिव ही होगा आपकी लाइफ में, आप अट्रैक्ट करोगे, ठीक है। कार्ड नंबर 2 जिन्होंने चूज़ किए हैं उन लोगों के लिए गाइडेंस देख लेते हैं क्या है। हैथोर का कार्ड है रिसेप्टिविटी। अलाउ योर सेल्फ टू रिसीव द विल, increase your intuition, energy and ability to give to others, ठीक है। ये कार्ड क्या बताता है कि अपनी आपको अपनी जो आपकी सेल्फ है उसको अलाउ करिए रिसीव करने के लिए, अपने आप को तैयार करिए, ठीक है। जो भगवान आपको देना चाहते हैं, ठीक है, उसको रिसीव करिए। दिस विल इंक्रीज़ योर इंट्यूशन। ऐसा करने से जब आप रिसीव करते हो खुले दिल से, प्यार से आप रिसीव करोगे, ठीक है, तब आपका जो इंट्यूशन है वो इंक्रीज़ हो जाएगा, वो काफ़ी बढ़ जाएगा, काफ़ी हद तक एनर्जी लेवल आपका काफ़ी हाई हो सकता है, ठीक है, बढ़ जाएगा एनर्जी लेवल आपका। एबिलिटी टू गिव टू अदर्स, आप में एक क्षमता आ जाएगी कि आप दूसरों में जो आपको मिलेगा वो आप दूसरों में बांट सको, ठीक है। जो पावर, जो गाइडेंस, जो नॉलेज आप दूसरों को दे सको, ठीक है। रिसेप्टिविटी का कार्ड है ये आपके लिए। नेक्स्ट कार्ड नंबर 3 की अगर मैं बात करूं उन लोगों के लिए क्या गाइडेंस है, देख लेते हैं। कार्ड नंबर 3 ओके, मेव साइकिल्स एंड रैथम्स का कार्ड है आप लोगों के लिए। ऑनर द साइकिल्स ऑफ योर बॉडी, एनर्जी लेवल्स एंड इमोशंस। इस कार्ड का क्या मीनिंग है आपके लिए, बहुत ही पॉजिटिव है ये कार्ड। आपका एनर्जी का लेवल जो है वो इंक्रीज़ होने जा रहा है, जो आपके इमोशंस हैं वो भी पॉजिटिव होने जा रहे हैं। आपकी ओवरऑल बॉडी में काफ़ी चेंजेस आने वाले हैं, ठीक है। आपके सडनली कुछ ऐसा होगा, आपकी बॉडी में सडन चेंजेस आएंगे, कोई हेल्थ प्रॉब्लम चल रही थी वो रिजॉल्व होगी, ठीक है। आपके अंदर काफ़ी सारे बदलाव आएंगे, ठीक है। ब्यूटीफुल एनर्जी। ओके गाइस, ये थी आप लोगों के लिए आज की रीडिंग कि आपके दिल की आवाज़ आपसे क्या कहना चाहती है, ठीक है। आई होप दिस रीडिंग रेजोनेट टू ऑल ऑफ यू। डू सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर। बाय बाय।